रिवर्सिबल प्रोसेस बेटा, रिवर्सिबल प्रोसेस एंड इरिवर्सिबल प्रोसेस, व्हाट डू वी मीन बाय दीज प्रोसेसेस बेटे. सो डियर चिल्ड्रन, व्हेन वी टॉक अबाउट द रिवर्सिबल प्रोसेस, वी से दैट रिवर्सिबल प्रोसेस इज डिफाइंड एज दैट प्रोसेस इन विच all the changes taking place in the direct process can be reversed at any stage. Moreover, dear children, in the case of the reversible process, we can say that the melting of ice, it is completely reversible process when we freeze water and then we give some amount of heat to that frozen water in the form of ice. That will be directly with a giving us the reversible process with it. And at the same time, if we talk about irreversible process, in this process with it, the changes taking in the direct process, these cannot be reversed at any stage during the process with it. So irreversible process is defined as the process is defined as the process in which the changes taking place in the direct process cannot be reversed. So this is how we talk about a reversible process. And dear children, when we talk about this irreversible process, we say that burning of paper, it is a completely irreversible process because so many type of physical as well as chemical changes are taking place in the burning of paper, and those chemical changes which have taken place, these cannot be reversed at any stage during this particular change or this particular process. एक बड़ी छोटी सी और बात हमारी डिस्कस करने वाली रह गई थी, दैट वाज वर्क डन ड्यूरिंग साइक्लिक प्रोसेस. इसमें बेटे वी आर नॉट सपोज टू सेट अप एनी इक्वेशन फॉर द वर्क डन, बट सिंपली वी विल बी फोकसिंग ऑन द टेक्निक that when you will be given the cyclic process, then how we can go for with the work done in order to have that work done calculated, we may be using the PV indicator diagram. And on the PV indicator diagram, or say simply on the PV diagram, you can imagine that over here we are having volume along this horizontal axis beta and pressure along this vertical axis, and assume that here lies your system and the system is having the conditions as P1 and V1 at a temperature say T1. These are the conditions describing the state of the system, and the system, it is then between set into this type of change. It is reaching up to point B, and you can say that it is A B. Middle में मैं कोई point बेटा जो है ये वैसे ही ये small e लिख देता हूँ. And then we are again shifting the system from the point B back to the point A, but not along this path. This time along this path A B F.
B state is having the parameters P2, V2, T2 like this. बड़े ध्यान से समझिएगा फिर से एक बार. आपका सिस्टम ए पॉइंट पे है, ए पॉइंट पे प्रेशर इतना, वॉल्यूम इतना, टेम्परेचर इतना, हो सकता है दोनों स्टेट्स का टेम्परेचर सेम ही हो, वैसे लिख दिया मैंने. ये आपका सिस्टम ए से बी तक पहुंच गया अलोंग दिस पाथ. फिर आपने उस सिस्टम को कुछ किया, मे बी आपने उसको बेटे कंप्रेशन प्रोसेस के थ्रू जो है वो निकाला होगा. आपका सिस्टम बी से ए तक वापस पहुंच गया बट अलोंग दिस पाथ. तो ये अगर आप देखो तो ये देखने में एक्सपेंशन लगता है, ये कंप्रेशन देखने में लग रहा है. इट मे बी एनीथिंग. आपका वर्क डन ड्यूरिंग दिस एक्सपेंशन, ये आपके पास बेटे जो मैं इसको W1 अगर बोल दूं, इसको W2 बोल दूं, तो डियर डियर चिल्ड्रन W1 आपके पास जो है A, E, B, L, M इन पॉइंट्स को मैं बोल देता हूं. W1 is equal to area, कौन सा, A, E, B, L and M, ये पूरा PV कर्व के नीचे का एरिया, एक्सटेंशन कर्व के नीचे का एरिया रहा था. और जब ये B से वापस A तक जा रहा है, let the work done be W बेटा, it will be equal to area, कौन सा, B, F, A, B, F, A, M and L, ये ऐसे वाला. लेकिन डियर चिल्ड्रन बिकॉज कंप्रेशन हो रहा है यहाँ पे, dV must be negative, तो ये वर्क डन मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा. और डियर डियर चिल्ड्रन टोटल वर्क डन जब मैं निकालूंगा W1 W2 को, डियर चिल्ड्रन सीधा ही ऐड कर दूंगा, इट विल बी एरिया कौन सा, A, E, B, L, M माइनस, प्लस आना था, नेगेटिव साइन की वजह से माइनस आ गया, कौन सा एरिया, बी एफ ए एम एल. अगर आप फोकस करेंगे ध्यान से तो ये वाला एरिया माइनस ये वाला एरिया, तो बीच में कौन सा बच गया, ये वाला एरिया. सो टोटल वर्क डन ड्यूरिंग द साइक्लिक प्रोसेस कितना हुआ, एरिया एनक्लोज्ड बाय ए ई बी एफ ए, A, E, B, F, A, ये जो शेडेड पार्ट आपको दिखाया गया है. सो इन दिस वे बेटे आप अपना जो साइक्लिक प्रोसेस है इसमें वर्क डन कैलकुलेट कर सकते हो. नॉन साइक्लिक में तो आपने करके देख लिए थे, आपका आइसोथर्मल है, एडियाबेटिक है, कितने कितने प्रोसेसेस आपने किए हैं. तो ये साइक्लिक प्रोसेस आपको स्पेशली इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज वी विल बी मेकिंग यूज ऑफ दिस वर्क डन अंडर द पीवी इंडिकेटर डायग्राम और अंडर द पीवी कर्व in order to explore our work done in the case of your Carnot's heat engine beta. So ye isliye aapko samjhaya hai, otherwise iski zarurat thi nahi. So dear children, before I proceed further, Japanpreet, Naman, Raghav, Raman, Vansh, Aditi, Devlur, Mitali, bete koi point nahi pata chala ho to bata dijiye mujhe. Mitali, Raghav, clear is sir. वेरी नाइस बेटे, वेरी नाइस. तो डियर चिल्ड्रन इसके साथ ही हमने देखिए फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स डिस्कस किया था. गुड बेटे, वेरी गुड. फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स हमने किया था, उसमें आपने काफी कुछ डिस्कशन किया, आपने आइसोथर्मल, एडियाबेटिक, बड़े डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस किए, उनके वर्क डन वगैरह आपने डिटेल में किए. तो डियर चिल्ड्रन फर्स्ट लॉ का लास्ट पॉइंट है कि अगर आपने फर्स्ट लॉ के साथ इतने इतने जो है छोटे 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 डिफरेंट प्रोसेसेस में वर्क डन निकाला है और इक्वेशंस भी बनाई हैं, स्पेसिफिक हीट्स वगैरह डिस्कस की हैं, अब एक बात आती है कि इन सब प्लस पॉइंट्स के बावजूद क्या इसकी कोई लिमिटेशन है, अगर है तो क्या है. सो आइए देखें डियर चिल्ड्रन लिमिटेशंस, लिमिटेशंस ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बेटा. थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ आपका जो था उसकी डियर चिल्ड्रन लिमिटेशंस क्या है. बिफोर आई टेक अप द केस ऑफ द लिमिटेशंस मैं एक बार रिमाइंड करवा दूं, फर्स्ट लॉ है क्या, डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू, या आप ऐसे भी लिखा करते हो डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस पी डी वी. डियर चिल्ड्रन ये आपका
मैथमेटिकल फॉर्म में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है, ये हमें कहता क्या है? ये हमें कहता है कि अगर हम डी क्यू अमाउंट ऑफ हीट किसी सिस्टम को सप्लाई कर देंगे, इसका एक हिस्सा आपके सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में चेंज लेके आने के लिए, इंक्रीज करने के लिए एक हिस्सा यूज होगा, एक हिस्सा उस सप्लाइड हीट का अगेंस्ट एक्सटर्नल प्रेशर वर्क करने के लिए आप यूज कर सकते हैं। तो ये बेटे मैथमेटिकल फॉर्म में आपका फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बेटा। अब बेटे बिकॉज वी आर टू टॉक अबाउट लिमिटेशंस ओनली, सबसे बड़ा और पहला लिमिटेशन है बेटा कि फर्स्ट लॉ हमें डायरेक्शन ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट के बारे में नहीं बताता। आप जनरली देखते हैं कि हीट हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रेवल करती है। आपने अपने हैंड में एक बेटे जो है कप ऑफ और ए मग ऑफ टी और कॉफी पकड़ा हुआ है, आप इस पर्टिकुलर जो है ये कंडीशंस में आजकल ठंड काफी है, तो उस हॉट वेसल की हीट आपके हैंड्स को मिलती रहती है। यू फील इट दैट की हीट इज गेटिंग ट्रांसफर फ्रॉम दैट हॉट कॉफी मग टूवर्ड्स योर हैंड्स बेटा। लेकिन बेटे हीट जो है वो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ क्यों नहीं जा सकती या क्यों नहीं जाती है, इसके बारे में हमें बेटे जो है फर्स्ट लॉ बिल्कुल भी नहीं बताता बेटा। सो डायरेक्शन ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट जो है इसके बारे में थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ हमें रीजन नहीं बताता बेटे। तो वी कैन से दैट फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स डज नॉट टेल अस अबाउट द डायरेक्शन ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट एनर्जी बेटा। हीट एनर्जी इसको बच्चों में अगर एक्सप्लेन करूं ना पॉइंट को, I will be just saying that we know that heat flows from a body at a higher temperature towards a body at a lower temperature. But why heat cannot move from the body at lower temperature towards the body at higher temperature? About this first law is silent. It doesn't say anything, beta. Second, आपके पास बेटे जो सबसे जरूरी, सबसे important point है बेटा, ये है कि कितना गिवन क्वांटिटी ऑफ हीट जो है आप उसको वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं। इट डजंट टेल, फर्स्ट लॉ बेटे जो है इट गिव्स नो इंफॉर्मेशन, नो इंफॉर्मेशन अबाउट द फैक्ट दैट हाउ मच हीट एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड इंटू वर्क। यहां देखिए फर्स्ट लॉ के मैथमेटिकल फॉर्म को, आपको ये टोटल अमाउंट ऑफ हीट दिया गया है, इसके कुछ पार्ट ने इंटरनल एनर्जी इंक्रीज कर दी, कुछ पार्ट ने ये वर्क किया। अब बेटे कितनी परसेंटेज एग्जैक्टली हीट में कन्वर्ट हो रही है, इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, या कितनी हीट एनर्जी जो है वो वर्क डन में कन्वर्ट हो रही है, इसके बारे में आपका फर्स्ट लॉ कुछ नहीं कहता। ये मेरे कहने का मतलब ये है कि ये हमें ये नहीं कहता कि 20% इधर बढ़ जाएगा, 80% इधर हो जाएगा। नो, इसके कोई उसने नहीं बताया कि कितनी परसेंटेज इधर कितनी परसेंटेज इधर है। So in this way, this law is silent over here also, beta. और dear children, तीसरी और बड़ी जरूरी बात, ये conditions of transfer of heat के बारे में हमें नहीं बताता कुछ भी। आप यहाँ ऐसा भी कह सकते हो बेटा कि it doesn't tell us about the fact that or the conditions under which heat energy is converted into the work. So ये दो limitations तो थी। We can also say that beta, it does not tell us about the conditions
conditions under which heat energy is converted into work. क्या इसका मीनिंग है डियर चिल्ड्रन? आप ध्यान दीजिए कि आपके पास एक बुलेट है, बुलेट मूव कर रही है, इट इज स्ट्राइकिंग ए टारगेट. जब बुलेट मूव कर रही है, इट इज पोजेसिंग सम काइनेटिक एनर्जी, सम सॉर्ट ऑफ वर्क मस्ट हैव हैड बीन डन ऑन दिस पर्टिकुलर बुलेट, मे बी बाय द प्रेसिंग ऑफ द ट्रिगर और सो. तो वो काइनेटिक एनर्जी जो मूविंग बुलेट की है, जब वो किसी वुडन टारगेट के साथ स्ट्राइक करेगी, तो वो वुडन टारगेट में एक तो बेटा डिफॉर्मेशन हो जाएगा, और सेकेंडली वो वहां पे थोड़ा सा लोकलाइज रीजन में हीट जनरेट होती है. अगर आपके पास वो टारगेट में ऑलरेडी वुडन ब्लॉक में एक बुलेट एम्बेडेड है, अगर आप उसको इनडायरेक्टली गर्म कर दो, हीट कर दो, जितनी एनर्जी उसकी वहां पे काइनेटिक एनर्जी हीट में बदल गई थी, अगर आप उतनी एनर्जी उसको दे दो, गर्म कर दो लोकलाइज्ड वे में, तो वो बुलेट अपने आप मूव करने नहीं लगती है. दिस इज द मीनिंग ऑफ द फैक्ट दैट की कंडीशंस अंडर विच हीट इज कन्वर्टेड इनटू वर्क. एक और देखिएगा एग्जांपल छोटा सा, ये मेरे हैंड्स हैं, मैं रब करता हूं तो गर्म हो रहे हैं, अच्छा लग रहा है, सर्दियों का मौसम है. अदरवाइज देखिए फिर से, मैंने इनको रब किया, हीट जनरेट हुआ, मैकेनिकल वर्क हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो गया. अब मैं क्या करता हूँ, मान लीजिए मेरे पास यहाँ पर कुछ फायर का अरेंजमेंट है, सर्दी है, कई बार हम बेटे लकड़ियों में थोड़ा बहुत जो है, जैसे लोहड़ी पे आप करते हो, थोड़ा बहुत आपने वो लगाकर फायर अपने हाथ को ऐसे गर्म किया, अगर जितनी हीट ऐसे जनरेट हुई थी उतनी हीट में उधर से ऐसे इसको हैंड्स को नियर द फायर प्लेस करके ले लूं, तो क्या मेरे हैंड्स अपने आप ऐसे रब होने लगेंगे? इट इज नॉट नो. इसके बारे में आपका फर्स्ट लॉ कुछ भी नहीं कहता कि किन कंडीशंस में जो हीट एनर्जी है वो मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट होनी है. इट इज साइलेंट अबाउट दिस विद ऑल. तो डियर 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 चिल्ड्रन, है तो बड़ी छोटी छोटी बातें, ये कुछ भी नहीं है इनमें, लेकिन इनको समझने को आपको थोड़ा सा फोकस करना होगा, और यही फिर आपका जो है सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बेटा उसका बेस बन जाया करता है. सो डियर चिल्ड्रन, बिफोर आई प्रोसीड फर्दर विद द नेक्स्ट टॉपिक, अंजलि, इश्नूर, जैकलिन, जपन, नमन, राघव, रमन, वंश, अदिति, देवनूर, हरमन एंड हरनूर एंड मिताली, बेटे डियर चिल्ड्रन, किसी भी स्टूडेंट को कोई भी बात नहीं पता चली, यू आर मोस्ट वेलकम, आई मे एक्सप्लेन दैट वंस अगेन बेटा. ओके, वेरी गुड, वेरी गुड स्टूडेंट, साथ साथ आप कर रहे हैं, बड़ी खुशी होती है ये बात देखकर कि बच्चे एक्टिवली सारा काम करते हैं, सुबह सुबह जल्दी उठते भी हैं और अपना टाइमली तैयार होकर क्लास ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो अटेंड भी करते हैं, बड़ी खुशी होती है. लेकिन कुछ बच्चे जो हैं वो थोड़ा लेट भी आते हैं, थोड़ा सा टाइम का ध्यान रखा करो बेटे, बाकी सब ठीक है. सो आइए डियर चिल्ड्रन, इसके बाद हम एक हमारा बेटे मैकेनिकल डिवाइस है हीट इंजन, इसके बारे में थोड़ी सी बात करके देखें. व्हाट डू वी मीन बाय हीट इंजन? हीट इंजन क्या है, क्या करता है, और कौन कौन सी एनर्जी चेंजेस बेटे जो है या कौन सी एनर्जी को किस फॉर्म ऑफ द अदरवाइज वर्क और एनर्जी में ये बदल देता है, आइए समझें. जब आप अपने स्कूटर पर, एक्टिवा, मोटरसाइकिल पे राइड करते हो, तो उसका एक बेटा डीजल या पेट्रोल इंजन लगा होता है, और उस पेट्रोल इंजन की मैं बात कर लेता हूँ, डीजल को रहने दो, आप एक्टिवा के इंजन की बात कर लो, मोटरसाइकिल की बात कर लो, उसमें आप फ्यूल डलवाते हो, पेट्रोल डलवाते हो. पेट्रोल जो है उसको बेटे एयर के साथ मिक्स करके जो है वो पिस्टन में भेज देता है, आपका इंजन के पिस्टन के अंदर भेज दिया जाता है, और अब आपके पास बेटे पेट्रोल और एयर इनका मिक्सचर है, सिलेंड्रिकल चैम्बर में पड़ा है. और आपने कभी नोटिस किया होगा कि एक प्लग होता है, स्पार्क क्रिएट करता है, वो आपके डिफरेंट डिफरेंट व्हीकल्स में होता है.
वो वहां पे उस चैम्बर में जितना भी आपका फ्यूल एंड एयर का मिक्सचर है पड़ा हुआ, उसको विद द हेल्प ऑफ स्पार्क आग लगा दी जाती है। वो सारा एक पिस्टन के अंदर बंद है। जब उसमें आग लगेगी, फायर होगा उसका, तो बेटे बिकॉज फ्यूल एंड एयर का मिक्सचर है उसमें, तो डेफिनेटली फायर होगा। अगर फायर होगा तो गैस प्रोड्यूस होगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जो आपका व्हीकल थ्रू द एग्जॉस्ट पाइप बाहर निकालता है, साइलेंसर के साथ निकालता है, वो पिस्टन के अंदर देखो वो बल गया। अब धुआं उसके अंदर बन गया, गैस जो है आपका जो है पेट्रोल और एयर का मिक्सचर, वो बर्न होने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कन्वर्ट हो गया। अब वो गैस किधर निकलेगी? उसने पिस्टन को ऐसे धक्का देना है बाहर की तरफ, और आपका इंजन का पिस्टन ऐसे ऐसे आगे पीछे मूव करेगा। उसी मोशन को विद द हेल्प ऑफ द गियर्स एंड द अदर मैकेनिकल अरेंजमेंट्स आपके व्हील के मोशन की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है। हमारा बेसिकली पर्पस यहाँ पर उसमें मैकेनिकल कंपोनेंट्स को समझना नहीं, हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि आपके इंजन के अंदर हीट जनरेट हुई बर्निंग की वजह से, फ्यूल एंड एयर के मिक्सचर की, और वो बच्चों जो हीट है उसी हीट को आपने मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट कर दिया विद द हेल्प ऑफ दिस इंजन। बाहर टेम्परेचर कम है, अंदर ज्यादा है, तभी गैस एक्सपेंड कर पाएगी। और आपके ये जो डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिकल इंजन हैं, स्कूटर, मोटरसाइकिल, एक्टिवा, कार, गाड़ी, बस, ट्रक, ये बेटा 100% एफिशिएंट नहीं होते। ज्यादा से ज्यादा ये 60% के आसपास इनकी एफिशिएंसी होती है। बाकी हीट जो है एटमोसफियर को जो है रिजेक्ट कर दी जाती है, वेस्ट हो जाती है, आप ऐसे कह लो। तो आइए इस हीट इंजन की डिफरेंट डिफरेंट जो कंपोनेंट्स को जरा समझें, और इन इंजन को बेटे एक ब्लॉक डायग्राम की हेल्प के साथ बेटे ड्रॉ करने की कोशिश करें बेटा। सो हीट इंजन में बेटा, हीट इंजन जो है बेसिकली एक डिवाइस है जो आपकी हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। हीट इंजन जो है इट इज ए डिवाइस विच कन्वर्ट्स हीट एनर्जी इनटू द मैकेनिकल वर्क बेटा। और डियर चिल्ड्रन, इसमें है क्या आपके पास एक, इस केस में बेटे सोर्स ऑफ हीट आप कह देते हो, इसकी टर्मिनोलॉजी थोड़ी सी अलग रखी हुई है। सोर्स ऑफ हीट इट इज एट ए हायर टेम्परेचर से T1 केल्विन, केल्विन में टेम्परेचर इसमें लेना है हमने, डिग्री सेंटीग्रेड में बात नहीं कर रहे। और यहाँ पे डियर डियर चिल्ड्रन आपके पास है वर्किंग सब्सटेंस आपने इस पर्टिकुलर वे में ड्रॉ कर लिया। वर्किंग सब्सटेंस के बाद आपके पास बच्चों है सिंक। लेट अस फोकस अपॉन दिस सिंक बेटा। और सिंक इज एट ए कांस्टेंट लोअर टेम्परेचर से T2 केल्विन दिस वे। और इसने वर्किंग सब्सटेंस ने Q1 अमाउंट ऑफ हीट सोर्स से लिया, सिंक को Q2 हीट वापस दे दिया, बाकी कितना बच गया हीट Q1 - Q2 के बराबर, उसको इसने डियर चिल्ड्रन वर्क में कन्वर्ट कर दिया। मैं थोड़ा समझाऊंगा, फिर आप एक बार समझिएगा, देखिएगा। आपके इंजन के पिस्टन के अंदर जो आपने फायर क्रिएट किया डीजल और पेट्रोल को एयर के मिक्सचर के साथ बर्न करने के बाद, उसमें मान लो 500 कैलोरीज, 500 जूल्स हीट जनरेट हुई। उस 500 में से 300 जूल्स जो है उसको इधर वर्क में कन्वर्ट कर दिया गया, बाकी 200 जूल एटमोस्फियर का टेम्परेचर क्योंकि काफी कम है तो हीट का लॉस तो होता रहता है। आप एक कप चाय का अगर पीने लगो आज इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, आपके चाय पीते पीते चाय ठंडी हो जाती है, बिकॉज हीट इज कॉन्स्टेंटली लॉस्ट टू द एटमोसफियर, जस्ट बिकॉज द टेम्परेचर ऑफ द एटमोसफियर इज वेरी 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 लेस दीज डेज। सो डियर डियर चिल्ड्रन, इन दिस वे जितनी परसेंटेज भी आपकी टोटल अमाउंट ऑफ हीट आपने जो लिया है बर्निंग फ्यूल से, जितना उसको वर्क में कन्वर्ट कर दिया,
वो आपके पास बच्चों वर्क डन के बराबर आप उसको डियर चिल्ड्रन कह सकते हैं। तो आइए अब बेटे मैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की अगर हेल्प ले लूं, आई एम हैविंग विद मी डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू बेटा, और आपका इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं यहाँ पे आता, साइक्लिक प्रोसेस की फॉर्म में होता है, तो इट विल बी जीरो प्लस डी डब्ल्यू, डी क्यू इज इक्वल टू डी डब्ल्यू। अब डी क्यू क्या है, डी क्यू इज द अमाउंट ऑफ हीट विच इज गेटिंग कन्वर्टेड इन टू द वर्क, उसमें से क्यू वन जो है इट इज द अमाउंट ऑफ हीट टेकन फ्रॉम द सोर्स, हीट के सोर्स से क्यू वन अमाउंट ऑफ हीट लिया गया, क्यू टू इट इज द अमाउंट ऑफ हीट रिजेक्टेड रिजेक्टेड टू द सिंक, जितना आपका हीट का लॉस हो गया इसको आपने ये क्यू टू कह दिया, डब्ल्यू दिस इज द वर्क डन। इन सिंपल वर्ड्स बेटे आपका जो डी क्यू है ये Q1 माइनस Q2 के बराबर हो गया, आपने Q1 अमाउंट ऑफ हीट जो है ये लिया, और आपका जो है फर्दर मोर बेटे ये Q2 अमाउंट ऑफ हीट का आपने रिजेक्ट कर दिया, और बच्चों DW आपका जो है दिस इज इक्वल टू वर्क डन। सो इस इक्वेशन के अकॉर्डिंगली आई कैन से दैट वर्क डन मेरा जो है Q1 माइनस Q2 के बराबर का वर्क आपका ये इंजन परफॉर्म कर रहा है, इतना वर्क ये कर रहा है। अब बेटे सबसे जरूरी बात ये है कि हम सबसे पहले तो एफिशिएंसी की बात करते हैं कि आपका व्हीकल एक लीटर में कितने किलोमीटर चलता है, या आपका व्हीकल कितना एफिशिएंट है, कितना फ्यूल एफिशिएंट है। सो एफिशिएंसी आप इस केस में बेटे ईटा से डिनोट करते हो, एफिशिएंसी बेटे होती है वर्क डन पर साइकिल डिवाइडेड बाय द अमाउंट ऑफ हीट ड्रॉन फ्रॉम द सोर्स पर साइकिल। फिर से ध्यान दीजिएगा, वर्क डन पर साइकिल टू द अमाउंट ऑफ हीट टेकन फ्रॉम द सोर्स पर साइकिल। सो ईटा आपके पास वर्क डन आपने निकाल रखा है, क्यू वन माइनस क्यू टू अपॉन क्यू वन बन गया जी, इट इज वन माइनस क्यू टू अपॉन क्यू वन, दिस इज द वर्क डन। कई बार हम बच्चों ये जो वर्क डन है इसको डियर चिल्ड्रन क्यू वन आपका जो है इट इज द हीट ड्रॉन फ्रॉम द सोर्स एट द टेम्परेचर टी वन है, और क्यू टू सिंक को रिजेक्ट किया गया हीट एट ए टेम्परेचर टी टू है, तो आप इसको वन माइनस टी टू बाई टी वन करके ऐसे भी लिखा करते हो। अब ईटा आपका बेटे जो है ये कभी भी 100% नहीं होता, इंजन की एफिशिएंसी 100% नहीं होती, रीजन बीइंग कि ईटा जो है ये 1 के बराबर तभी हो सकता है अगर टी टू आपका जो है 0 हो और टी वन जो है इट इज वेरी वेरी लार्ज अदरवाइज इन कंपैरिजन। अब बेटे 0 केल्विन पे तो हमारा एटमॉस्फियर नहीं है, इट विल मीन दैट कि ये आपका जो टी टू बाई टी वन है इट विल बी मोर देन 0 बट लेस देन 1, तो 1 में से जब आप इसको सब्ट्रैक्ट करोगे मान लीजिए ये 0.2 आ गया तो ईटा 80% हो गया आपका, अगर ये 0.3 आ गया तो ये 70% हो गया, समथिंग लाइक दैट। इन नटशेल बेटा ईटा टी टू और टी वन इन दोनों चीजों पे डिपेंडेंट है। हम ये कह सकते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इंजन हमारा एफिशिएंट हो उसके लिए आपका जो टी टू है इसको बेटा कम होना चाहिए, लीस्ट होना चाहिए, टी वन जो है आपका इसको मैक्सिमम होना चाहिए बेटा। सो इस तरीके से आप अपने इंजन की एफिशिएंसी इंक्रीज कर सकते हो, बट बिकॉज बेटा आपका एटमॉस्फियर एब्सोल्यूट 0 पे नहीं है आपका इंजन कभी भी 100% एफिशिएंट जो है वो नहीं हो सकता बेटा। सो दिस इज जस्ट बिकॉज ए फ्रैक्शन ऑफ हीट एनर्जी जो है दैट इज लॉस्ट टू द एटमॉस्फियर इन द फॉर्म ऑफ हीट, दैट इज व्हाई आवर इंजन कैन नेवर बी बेटे डियर डियर चिल्ड्रन 100% एफिशिएंट। तो मैं बेटा एक आधा मिनट इसके ऊपर दोबारा फिर से थोड़ा आपको गाइड कर दूं कि हमारा इंजन क्या है
इसकी एग्जांपल वगैरह क्या है बेटा, सोर्स हीट का आपने एट ए हायर टेम्परेचर टी वन केल्विन लिया, क्यू वन अमाउंट ऑफ हीट इस सोर्स से आपके वर्किंग सब्सटेंस, वर्किंग सब्सटेंस आपका कौन सा है, फ्यूल और एयर का मिक्सचर, उसने क्यू वन हीट जो है वो लेकर उसको फिर वर्क में कन्वर्ट कर दिया, और टेम्परेचर डिफरेंस बिटवीन द सिस्टम एंड द सराउंडिंग्स होने की वजह से कुछ जो है हीट का लॉस हो गया एटमोसफियर में, ये हीट का लॉस जो है टेक्निकली इसको हीट रिजेक्टेड टू द सिंक कह देते हैं। सो ये डियर चिल्ड्रन आपका फर्स्ट लॉ है, इसमें आपका इंटरनल एनर्जी सिस्टम की जो है आपके वर्किंग सब्सटेंस की इसकी कोई चेंज आती नहीं है, डी क्यू डी डब्ल्यू के बराबर आ गया, क्यू वन यहाँ से हीट लिया क्योंकि ये गर्म है, क्यू टू इसने वेस्ट हीट कर दी जो वो सिंक को दे दी, डब्ल्यू उस हीट को जितनी परसेंटेज को वर्क में कन्वर्ट कर दिया, इट इज देयर, और इट विल मीन दैट डी क्यू आपका इतना बन गया, डी डब्ल्यू आपका इतना बन गया, एफिशिएंसी ईटा आप डिफाइन करते हो वर्क डन पर साइकिल, याद रखिएगा पर साइकिल में होता ही, एक साइकिल में वर्क कितना हुआ है, और डिवाइडेड बाई द अमाउंट ऑफ हीट टेकन फ्रॉम द सोर्स पर साइकिल, और W को आपने इसके बराबर ऑलरेडी कह रखा है, इट इज जस्ट अ रीअरेंजमेंट ऑफ द टर्म्स, Q2 और Q1 को आपने T2 T1 की फॉर्म में लिखकर इसको एडजस्टमेंट कर दिया, सो दिस इज हाउ यू स्टडी योर हीट इंजन। सो डियर चिल्ड्रन बिफोर आई प्रोसीड फर्दर, अंजलि इश्नूर जैकलिन जपन नमन राघव एंड अप टू मिताली, किसी स्टूडेंट को कोई डाउट हो तो बेटे बताइएगा, एनीवन हैविंग एनी डाउट, ठीक है जी बेटे, गुड बेटा, वेरी गुड। सो विद दिस बेटा अब मुझे नेक्स्ट मेरा टॉपिक है बेटा रेफ्रिजरेटर, लिखिए फिर हेडिंग डियर चिल्ड्रन, हीट पंप और रेफ्रिजरेटर हेडिंग लिख लीजिएगा, अभी कर तो नहीं पाएंगे टाइम काफी कम रह गया है, आपको याद रहेगा कि हमने स्टार्ट कहाँ से करना है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बेटे रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर और बेटे इसको हम हीट पंप भी कह देते हैं, हीट पंप। तो डियर चिल्ड्रन ये टॉपिक फिर हम नेक्स्ट टाइम स्टार्ट करेंगे, सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड फॉर द डे बेटे, थैंक यू ऑल बेटा।